जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम लेकर के आए हैं ड्रूल्स का पैकेट जो कि 10 किलो का है, लेकिन इसमें फ्री आपको 2 केजी मिलता है। तो चलिए आज इसको रिव्यू करने जा रहे हैं। तो दोस्तों, मैं माफ़ी चाहता हूँ, इतने वीक से मेरा मतलब 1 वीक मेरा हो गया, 1-2 वीक से वीडियो नहीं आया, तो उसके लिए मैं बहुत माफ़ी चाहता हूँ। अब ऐसा नहीं होगा, तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए इस पैकेट को हम लोग खोल के देखते हैं कि आखिर क्या है ये ड्रूल्स का पैकेट। पहले मैं एक आपको सील पैक का रिव्यू दे देता हूँ, मतलब पूरा वीडियो का लोकेशन दे देता हूँ। उसके बाद फिर इस पैकेट को खोल के मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये है पूरा पैकेट। तो चलिए इससे अब खोलते हैं। तो मैं तो ड्रूल्स को, जैसे कि मैं बस इसका नाम सुना है, बहुत पैकिंग का नाम सुना है, तो मैंने इसे मंगवाया। तो मैं इसका तो बता नहीं पाऊंगा कि ये हिमालय से बढ़िया है कि नहीं, लेकिन हाँ मैं 2-3 दिन आपको एक रिव्यू, मतलब 1 हफ्ते में इसका रिव्यू दे दूंगा कि ये डॉग फूड है आखिर कैसा है। और जितना भी मैंने यूज़ किया अभी से लेके 4 मंथ मेरा डॉग का हो गया, जो भी मैंने यूज़ किया, तो अल्टीमेट पूरा रिव्यू मैं देने जा रहा हूँ। वो भी वीडियो बस 2 महीने में आपको मिल जाएगा। ड्रूल्स का पैकिंग ये पप्पी है, इसमें तो बहुत ज़्यादा इसमें और इसमें बहुत ज़्यादा और शेप्स के मिलते, बहुत शेप्स के। फूड हिमालय से थोड़ा सा भारी है, जैसे कि ये वाला फूड्स देख रहे हैं, कुछ बोन शेप में भी है, कुछ एग वाला जैसा भी है, मतलब एक कलर का शेप में। तो 12 केजी हमें मिल जाता है, बहुत सस्ता है। 1900 MRP लिखी हुई रहती है। बाकी आपको जगह के हिसाब से डिस्काउंट मिलती है। मुझे तो 15% डिस्काउंट मिली। मुझे ये पड़ गया करीब 1450-1500 के लगभग ये फूड मुझे पड़ा। तो चलिए इस फूड को हम लोग निकाल देते हैं एक बाउल में और देखते हैं इंटरेस्ट कैसा है हमारे डॉग। इसमें तो बहुत हार्ड है, ज़्यादा नहीं देंगे, अब इतना ही सब देखते ट्राई कर। तो चलिए देखते हैं। इंटरेस्ट तो मुझे ठीक ठाक ही लग रहा है। फूड भी बढ़िया है, लेकिन मैं जब तक इसे सप्ताह भर तक इसे रिव्यू नहीं कर लेगा तब तक मैं इसे सर्टिफाइड नहीं करूँगा। मतलब ठीक है, मैंने कंप्लेन भी इसकी बहुत सुनी हुई है। चलिए देखते हैं क्या है। इंटरेस्ट तो ठीक है, हमारा पपी ठीक से खा रहा है। थैंक यू फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग।